إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو سارے جہاں کا خالق مالک اور اس کا پروردگار ہے رحمتیں اور سلامتی ہو احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ محمد ابن عبداللہ پر جو سارے جہاں والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے برادران اسلام دختران ملت اللہ تعالیٰ نے مؤمنوں کو اتحاد اور اتفاق کے ساتھ زندگی گزارنے کا حکم دیا اللہ کا فرمان ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا کہ تم سب لوگ مل کر اللہ تعالی کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور آپس میں فرقوں میں نہ بڑھ جاؤ سورہ آل عمران کی اس عظیم آیت میں اللہ تعالیٰ نے مؤمنوں کو سب سے پہلے اللہ سے جیسا ڈرنا چاہیے ویسا ڈرنے کا حکم دیا پھر اس کے بعد سب کو اتحاد اور اتفاق کی زندگی گزارنے کا حکم دیا اللہ کے راستے میں ایک دوسرے سے محبت کرنا اور اختلافات کو ختم کرنا یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے شریعت کا یہ تقاضا ہے جس کے ذریعے مسلمانوں کے معاملات دین دنیا اور آخرت کے معاملات بنتے ہیں اور مکمل ہوتے ہیں اور اگر اتحاد اور اتفاق کے بجائے آپس میں نفرت عداوت دشمنی اگر ہوتی ہے تو اس سے معاملات بگڑتے ہیں آج آپ دیکھیں گے کہ ہم مسلمانوں میں جتنا اختلاف پایا جاتا ہے شاید ہی کسی قوم میں اتنا اختلاف ہوگا یہ لوگ باطل پر ہونے کے باوجود جی غلط دین ہونے کے باوجود انسان کے بنائے ہوئے نظریات پر ان کا ایمان رہنے کے باوجود آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ ایک ہیں وہ لوگ متحد ہیں آپس میں اتحاد ہے ایک دوسرے کی تائید ہوتی ہے لیکن ہم مسلمان جن کے پاس اللہ تعالی کی طرف سے اللہ کا سب سے سچا اور آخری پیغام صحیح دین آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ایسی ہدایت اور تعلیمات اور ایسے ارشادات کہ اس کی نظیر کسی اور دین میں نہیں ملے گی کسی اور قوم میں نہیں ملے گی لیکن افسوس ہم لوگ جتنے آپس میں مختلف ہیں آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف کرتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف کیچڑ اچھالنے کی کوشش کرتے ہیں معمولی معمولی باتوں پر جماعتوں سے ہم الگ ہو جاتے ہیں اور اختلاف کو ہوا دیتے ہیں اس کی نظیر شاید آج کی دنیا میں بہت کم ملے گی کتنے افسوس کی بات ہے میرے بھائیو آپ فیس بک میں دیکھیے کہ کیسا ایک آدمی ایک شخص ہو سکتا ہے اس کے پاس تھوڑا سا علم ہو
کیسے علماء پر کس طریقے سے اختلاف اور عداوتوں کی باتیں، کس طریقے سے ایک دوسرے پر چوٹ، اور ہمارے عوام بھی ایسے ہوتے ہیں کہ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کہنے والے کا کیا مقام ہے، کہنے والا کا کیا علم ہے، اس کی کیا پوزیشن ہے، جی اس کی کیا حیثیت ہے اس علم میں، اس دین کے میدان میں، سمجھتے نہیں، سمجھے بغیر اندھے بن کر ایسے لوگوں کی اپنی ہوائے نفس کے لیے تائید کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کوئی بھی مسئلہ آتا ہے، ہم مسلمانوں میں اتحاد اور اتفاق کی مثالیں بہت کم ملیں گی۔ گاؤں کشی کے بارے میں، بقرعید کے موقع پر جی یہ بتایا گیا کہ گاؤں کشی جائز نہیں ہے، بہت سارے قوانین ہیں جس پر حکومت عمل کرتی ہے اور عمل کرتی نہیں ہے، پکڑتی ہے پکڑتی نہیں ہے، حکومت کا اپنا معاملہ الگ ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کچھ ایسے لوگ جن کے پاس علم نہیں وہ میدان میں اترتے ہیں اور اتر کر حلال کو حرام، حرام کو حلال، اور یہ مسلمان یہ کرنا چاہیے اور یہ نہیں کرنا چاہیے، یہ فلاں کو حق نہیں پہنچتا ہے ہم چیلنج کریں گے۔ ارے نعوذ باللہ، یہ کیسی باتیں ہیں آج کل، ایسی باتیں چونکہ ہر ایک آدمی کے ہاتھ میں انٹرنیٹ ہے اور وسائل میسر ہیں، آپ دیکھیں گے جتنے ہاتھ ہیں، جتنے فون ہیں اتنے اختلاف، جتنے آدمی ہیں اتنا اختلاف، اور ہمارا کوئی مرکزی اور کوئی سینٹر، ایسی قیادت نہیں ہے جو ہم مسلمان ان کی باتوں پر جا کر ہم سب کے سب مان جائیں اور ہم سب کے سب جمع ہو جائیں۔ سب سے بڑی مصیبت آج کی اس دنیا میں، جی سیریا پر رشیا حملہ کر رہا ہے، مسلمانوں پر حملہ کر رہا ہے، IS پر، یا ہے کہ بشار الاسد کی فوج پر نہیں بلکہ مسلمانوں پر حملہ کر رہا ہے، اور یہ ظلم نہیں تو کیا ہے؟ جو بستی کے لوگ، جس ملک کے لوگ جی در در کے ٹھوکر کھا رہے ہیں، دنیا کی ملکیں ان کے سرحدوں پر ان کو انتظار کرنے کے لیے گھنٹے نہیں کئی دن ان کو جو ہے انتظار کروا رہی ہیں کہ ان کے ملک سے ان کو بھگایا گیا، ان کو پناہ نہیں دی جا رہی ہے، اور وہاں پر اس ظلم پر ایک اور، اس زخم پر ایک اور نمک چھڑکنا، یہ کیا ہے کہ یہ ظالم طاقتیں تماشا دیکھتی اور ان کو اور ان پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہے ہیں۔ آج ہی ہو رہا ہے، ہمیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود ہم میں آپس میں اتحاد اور اتفاق، محبت کی زندگی، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے درد کی زندگی، یہ شعور نہیں ہے ہمارے پاس۔ یہ سب سے بڑی مصیبت ہے میرے بھائیوں۔ اور اگر شریعت میں آپ دیکھیں تو اللہ تعالی نے ہم سب کو اتحاد اور اتفاق کا حکم دیا۔ علامہ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ، قرآن کریم کی آیت، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، کہ اللہ تعالیٰ کی رسی کو تم سب مل کر مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقوں میں نہ بڑھ جاؤ۔ کہتے ہیں اس میں بہت ساری باتیں ہیں جو غور کرنے کی ہیں۔ نمبر ایک، کہ اللہ تعالیٰ کی شریعت پر ہم سب کو جمع ہونا ضروری ہے، یہ واجب ہے کہ اب اللہ تعالیٰ کی شریعت پر جمع ہو جائیں، شریعت سے نہ ہٹیں۔ لیکن مسئلہ کیا ہے، جب شریعت کی ہم بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہمارے پاس بھی شریعت ہے، آپ کے پاس بھی شریعت ہے، کس کی شریعت کو مانیں گے؟ قرآن اور حدیث کی باتوں کو توڑ موڑ کر یہ بھی پیش کرتے ہیں اور وہ بھی پیش کرتے ہیں۔ تو لہذا میرے بزرگوں، ایسی باتوں میں بڑے علماء، کبار علماء، جو متقی اور پرہیزگار، جن کے تقوی اور جن کی پرہیزگاری اور جن کی خدمت اور علم دین، جن کے مقام کے بارے میں دو رائے نہیں ہے، ایسی علماء کی باتیں ماننی چاہیے۔ شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ ہیں، شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ، اور آج کے زمانے میں شیخ عبد المحسن عباد حفظہ اللہ اور شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ، ایسی ایسی بڑی شخصیتیں، آپ اگر ان کے جو فتاوے ہیں اور ان کے جو اجتہادات ہیں اختلافی مسائل میں، ان کی جو رہنمائی ہے، اگر آپ
इनको मानेंगे और इसके साथ चलेंगे तो मैं समझता हूं कि ऐसा इख्तलाफ नहीं होगा। हर आदमी के पास कुछ ना कुछ इल्म होता है, लेकिन इस इल्म का मतलब यह नहीं कि छोटा मुंह बड़ी बात हो जाए और बड़े लोगों की बातों पर एतराज करना शुरू कर दे और उनसे इख्तलाफ करना शुरू कर दे। ये कौन सी अकल की बात है? अगर मेडिकल तिब्बी कोई मसला हो तो क्या करते हैं? दो डॉक्टरों के दरमियान इख्तलाफ होता है तो किस डॉक्टर की बात मानी जाती है? किसी बिल्डिंग के बनाने में दो इंजीनियर में इख्तलाफ हो जाए तो किसकी बात मानी जाती है? उस इंजीनियर की बात मानी जाती है जो जिसके पास इंजीनियरिंग के कुछ बातें हो सकती हैं कि मालूम होता, उसके पास उसका थोड़ा सा इल्म हो सकता है उसने कोई किताब पढ़ ली हो, उसकी सर्टिफिकेट तो उसने हासिल नहीं की लेकिन उसने कोई किताब पढ़ ली या किसी इंजीनियर के साथ उसका उठना बैठना हो गया, उसकी वजह से कुछ बातें उसके पास आती हैं, वो इंजीनियर नहीं बन जाता। बिल्कुल उसी तरीके से मेरे भाइयों, दीन के मसले में उससे भी ज्यादा अहम है कि दीन का मसला अगर बिगड़ता है तो नऊज़ बिल्लाह दुनिया और आखिरत बिगड़ती है। तो लिहाजा सबसे पहले कि हम अल्लाह ताला की शरीयत पर, और शरीयत क्या है? जो अल्लाह ने फरमाया, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और जिसको सलफ़े सालेहीन, सहाबा ताबईन, तबे ताबईन से लेकर आज तक के जो उलमाए हक जो रास्ता और जो रहनुमाई करते हैं बताते हैं उसको लाजिम पकड़ना, जी सबीलुल मुमिनीन, मुमिनों के रास्ते को लाजिम पकड़ना, यह है शरीयत को पकड़ना, यह है शरीयत को मजबूती से थामना, यह है शरीयत पर अमल करना। यह नहीं कि अपने मनमानी तौर पर हमने किसी को बड़ा बना लिया और बड़ा बनाकर हम उसके पीछे अंधे बनकर जा रहे हैं, यह शरीयत पर अमल नहीं है। दूसरी बात, इस आयत से यह मालूम हुई कि इख्तलाफात के मौके पर अल्लाह ताला की शरीयत की तरफ हमें जाना चाहिए, अल्लाह के शरीयत और अल्लाह के कानून को जज समझना चाहिए और वो जो फैसला करते हैं उसको सरे तस्लीम उसके सामने खम कर देना चाहिए और दिल और जबान के साथ उसका एतराफ करना चाहिए, उसको कबूल करना चाहिए। तीसरी बात, इस आयत से ये मालूम होता है वातसिमू, इस्मत, इस्मत के दो माने आते हैं, एक तो मजबूती से पकड़ने और दूसरे माने बचाव के हैं, बचना। तो वातसिमू के लफ्ज़ में यह है कि अगर आप सब मिलकर रहेंगे, इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ रहेंगे, इसमें आपका बचाव है, दीन और दुनिया और आखिरत का बचाव है, इसमें आप बच जाएंगे, इसमें आपके लिए नजात है। अल्लामा इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, चौथी चीज जो इस आयत से हमें मालूम होती है वो ये है कि हमारे दिलों में इख्तिलाफ ना हो। जी, क्योंकि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया कि उसने जो है तुम्हारे दिलों के दरमियान जोड़ दिया, वस्कुरु नेमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फअल्लफ बैन कुलूबिकुम, उस वक्त याद करो जब तुम आपस में एक दूसरे के दुश्मन थे और अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों के दरमियान जोड़ दिया। तो मालूम हुआ कि आदमी के आरा और जी उसके अक्वाल, उसकी बातों में इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन हकीकत दिलों में इत्तेहाद होना चाहिए, दिलों में मोहब्बत होनी चाहिए, दिलों में इख्तलाफ के लिए गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। ऐसा ही हम सहाबा की जिंदगी में हम देखते हैं और यही है अल्लाह के रास्ते में मोहब्बत का मतलब। अबू इदरीस अल खौलानी एक मशहूर ताबिई हैं जो सीरिया के रहते थे, रहने वाले थे, वो आते हैं दमस्कस की मस्जिद में, आते हैं देखते हैं मुआज़ इब्न जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद हैं और उनके साथ कुछ लोग हैं। ये नौजवान कहते हैं कि मैंने देखा कि एक नौजवान है, उनके अतराफ कुछ लोग हैं और बड़े उनके चमकते हुए दांत मैंने देखा, जब कभी लोगों में कोई इख्तलाफ हो गया तो लोग उनकी तरफ देखते हैं और उन्होंने कोई बात कही तो सारे लोग उनकी बात को तस्लीम करते हैं। मैं उनसे मिलना चाहा लेकिन मौका नहीं मिला। मैंने कहा कि कल मैं सवेरे चलूंगा और जाकर उनसे मिलने की कोशिश करूंगा। तो जाते हैं फजर की नमाज से बहुत पहले, फजर की नमाज से बहुत पहले मस्जिद पहुंच जाते हैं, देखते हैं तो मुआज़ इब्न जबल रजी अल्लाह अनु उनसे पहले पहुंचे हुए हैं। मैंने इंतजार की, नमाज पढ़ रहे थे, नमाज से जब फारिग हुए मैं उनके सामने गया
और सामने जाकर मैंने उनको सलाम किया और सलाम करके मैंने कहा, मैं अल्लाह ताला की कसम खाकर कहता हूं कि मैं आपसे मोहब्बत करता हूं। अबू इदरीस कौलानी ताबेई मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह अन्हु से फरमाते हैं कि मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं कि मैं आपसे मोहब्बत करता हूं। मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, अल्लाह की कसम, जी अल्लाह की कसम के साथ तुम कह रहे हो कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो? कहा हां। दो तीन मरतबा उन्होंने यह सवाल किया, फिर उसके बाद कहा, अगर तुम अल्लाह के रास्ते में मुझसे मोहब्बत करते हो तो सुन लो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, वजबत मोहब्बती लिलमुतहाब्बीन फिया, वो दो आदमी जो मेरे लिए मोहब्बत करते हैं, अल्लाह के रास्ते में मोहब्बत करते हैं, दुनियावी गरज से नहीं, कोई मनसब किसी पोस्ट किसी माल और किसी दौलत के लिए नहीं, नामो नमोद के लिए नहीं, अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं। अल्लाह कहता है कि ऐसे दो मोहब्बत करने वालों के लिए मेरी मोहब्बत वाजिब हो जाती है। ऐसे दो लोग जो मेरे लिए मोहब्बत करते हैं, मेरे लिए बैठते हैं, मेरे लिए आपस में एक दूसरे से एक दूसरे की ज्यारत करते हैं जी, और मेरे लिए आपस में एक दूसरे को माफ करते हैं, दरगुजर करते हैं, तवाज़ो और आजिज़ी इख्तियार करते हैं, किसके लिए? अल्लाह के लिए। यह है मोहब्बत। और यह मोहब्बत और अगर यह उल्फत हम मोमिनों के दरमियान अगर आ जाए तो मेरे भाइयों, इसकी कोई, इस मोहब्बत और इस ताकत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। इसीलिए अल्लामा शेख बिन बाज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुआमलात, बंदों के मुआमलात उस वक्त तक पूरे नहीं हो सकते और उनकी मसलहतें उस वक्त तक सुधर नहीं सकती और उनके दरमियान जी जो आपस में उनका जो मकाम है वो दुश्मनों के सामने उस वक्त तक बाकी रहेगा और उस वक्त तक उन वो आपस में इत्तेहाद इत्तेफाक रहेंगे जब तक वो इस्लामी उखुवत, इस्लामी भाईचारे की, इस्लामी मोहब्बत के साथ जिंदगी गुजारते होंगे। जिसका तकाजा यह है कि हम नेकी के कामों में एक दूसरे का साथ दें, तकवा के कामों में एक दूसरे का साथ दें, एक दूसरे की मदद करें, एक दूसरे के साथ हमदर्दी रखें, एक दूसरे की खैरखाही के लिए कोशिश करें और एक दूसरे को हक की वसीयत करें और सब्र की वसीयत करें। यह मोहब्बत और ये तकाजे कैसे हासिल होंगे? आज जो इतने इख्तलाफात हैं, इन इख्तलाफात को हम कैसे खत्म करें? उसके बहुत सारे वसाइल हैं मेरे भाइयों। उन वसाइल में सबसे पहला वसीला यह है, सबसे पहला जरिया यह है कि लोगों को तौहीद पर हम जमा करें। तौहीद पर, कलिमा तौहीद, कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसी तौहीद पर लोगों को जमा किया जा सकता है जिस तौहीद पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब के आपस में लड़ने वालों को जमा किया। तौहीद, तौहीद के बगैर इत्तेहाद और इत्तिफाक नामुमकिन सी बात है। तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इस कलिमे की तशरीह, इसका इल्म, क्योंकि हदीस में आता है कि अगर ला इलाहा इल्लल्लाह को तराजू के एक पलड़े में रखा जाए और दुनिया और दुनिया के जितने हैं और आसमान में जितने हैं सब अल्लाह के सिवा, उनको दूसरे पलड़े में रखा जाए तो ला इलाहा इल्लल्लाह का पलड़ा भारी हो जाएगा। तौहीद मेरे भाइयों, ईमान, ये ईमान और तौहीद ऐसी चीज है जी जो सारे मुसीबतों पर जी जम सकता है, जिसका मुकाबला कर सकता है। दूसरी बात, ईमान के साथ अमल सालेह, नेक अमल। कुरान में अल्लाह फरमाता है, इन الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए अल्लाह ताला उनके लिए मोहब्बत अता फरमाएगा। उनके लिए मोहब्बत, किसकी मोहब्बत? अल्लाह की मोहब्बत, फरिश्तों की मोहब्बत, मोमिनों की मोहब्बत, ये दुनिया आसमान और जमीन की मोहब्बत, ये कायनात, ये दरख्त, ये पत्थर, ये इमारतें एक मोमिन बंदे से मोहब्बत करती हैं और उसके लिए दुआ करती हैं। वो मोमिन जो नेक अमल करता है, अल्लाह फरमाता है, इन्नल लजीना आमनु व अमिलुस सालिहात, जो नेक अमल किए, जो ईमान लाए, सयजअलु लहुमुर रहमान वुद्दा, वो रहम करने वाला
सबसे ज्यादा निहायत मेहरबान, उनके लिए क्या करेगा? मोहब्बत अता फरमाएगा। तीसरी चीज दिलों को जोड़ने के लिए मेरे बुजुर्गों, इखलास और लिल्लाहियत चाहिए। नीयत साफ होनी चाहिए। नीयत की सफाई, नीयत की सफाई का मतलब यह है कि आदमी अपना पोजीशन नहीं देखता है, आदमी अपना स्टेज नहीं देखता है, आदमी अपना इल्म नहीं देखता है, आदमी अपना मकाम और अपना नाम और नमूद, अपनी शोहरत, अपना पोजीशन, अपनी दौलत, सारी चीजों से बिल्कुल ऊंचा होकर अल्लाह ताला के लिए खामोश हो जाता है, तस्लीम कर लेता है, इख्तलाफात को छोड़ता है। जी अगर अच्छी नीयत रही तो आदमी को इसके फिक्र नहीं होती कि उसको कहां रखा जा रहा है। जी फौज के सामने हिस्से में रखा जा रहा है या पीछे हिस्से में रखा जा रहा है, कौन सा काम लिया जा रहा है उसको फिक्र नहीं होती। उसको चपरासी का काम दिया जा रहा है या उसको मुल्क का बड़ा बना दिया जा रहा है, अमीर बना दिया जा रहा है, कोई फिक्र नहीं होती। इन सारी चीजों से बुलंद होकर जी नीयत अच्छी हो तो आदमी हर चीज को कबूल करेगा, वरना अगर नीयत में खराबी हो तो क्या होगा? अरे मेरी क्या पोजीशन है, मैं क्यों, मैं इस पोजीशन को कैसे मैं तस्लीम करूं, मैं कैसे छोड़ सकता हूं? ये कब आता है? जब नीयत पे खराबी आती है, जब नीयत पे बुराई आती है। तो लिहाजा इखलास और अच्छी नीयत चाहिए। नंबर चार, दिलों में मोहब्बत पैदा करने के लिए, दिलों को जोड़ने के लिए सुन्नत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को मजबूती से थामना जरूरी है, बिदातों से दूर होना जरूरी है। आज देखेंगे जी कुछ लोग कुछ सालों पहले हमारे साथ थे, हमारी मस्जिदों में उनके प्रोग्राम होते थे। जी जब इन लोगों ने नई नई बिदतें शुरू की, नए नए मसाइल शुरू किए, कुरान और हदीस और सलफ सालेहीन के तरीकों को छोड़ा, सहाबा को गाली देना शुरू किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसों पर एतराज करना शुरू किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसों के बारे में कहने लगे कि कुरान की आयतों से टकरा रही हैं, उनकी कच फहमी की वजह से, उनकी कच फहमी की वजह से। कुरान और हदीस दोनों अल्लाह की तरफ से हैं, दोनों में तारुस कॉन्ट्रोडक्शन नामुमकिन है, इंपॉसिबल है। क्यों? दोनों अल्लाह की तरफ से। ये तुम्हारी कम इल्मी है, तुम्हारी कच फहमी है कि तुम उसको क्या समझ रहे हो कि यह हदीस कुरान करीम से टकरा रही है। ये लोग जिनको ऊंचा करने में हमारे लोगों का हाथ था, जिनको उनकी मस्जिदें दी, हमारी मस्जिदें दी गई जबकि उनके पास कोई मस्जिद नहीं थी, जबकि उनके हमें हमारे स्टेज दिए गए जबकि उनके पास कोई स्टेज नहीं था, आज कहते हैं कि हमारे पीछे नमाज नहीं होती है, आज कहते हैं कि हमारे पीछे नमाज नहीं होती है। सलफे सालेहीन ने कहा, मब्तदा कौमुन बिदातन इल्ला वस्तहल्लू फीहिम सैफ, कहते हैं अगर कोई कौम कोई बिदत ईजाद करती है तो सबसे पहले क्या करती है कि जो लोग उन बिदत को साथ नहीं देते उनके खिलाफ तलवार उठाने और उनके खून को हलाल करने, उनके खून को हलाल करने का फतवा देती है। यह बिदत का तकाजा है, यह बिदत। क्या आदमी जब बिदत पर होता है, सुन्नत को छोड़ देता है, तो नऊज़ बिल्लाह अपने भाई को काफिर कहता है, अपने बाप को काफिर कहता है, अपनी बीवी को काफिर कहता है, अपनी मां और अपनी बहन को काफिर कहता है। लिहाजा मेरे भाइयों, सुन्नत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर इत्तेहाद हो सकता है, बिदात पर इत्तेहाद नहीं हो सकता, खुराफात पर इत्तेहाद नहीं हो सकता। आज कल मेरी बात हुई डॉक्टर वसीउल्लाह अब्बास हफिज़हुल्लाह से, जो मस्जिद हराम के मुफ्ती हैं, कह रहे हैं एक मसले पर बात हुई, उन्होंने कहा कि ये आईएसआईएस के लोग, अभी 15 दिन बाकी है कि वो इस्लामी खिलाफत का ऐलान करने वाले हैं, इस्लामी खिलाफत का ऐलान करने से पहले 15 दिन बाकी है। कुर्दिस्तान के इलाके से बाज लोगों ने मुझे फोन किया, फोन करके पूछा कि देखिए यहां लोग बात कर रहे हैं इस तरीके से, ऐसी ऐसी बातें हो रही हैं, हमें समझ में नहीं आ रहा है, हमें क्या करना चाहिए। शेख वसीउल्लाह अब्बास हफिज़हुल्लाह ने कहा कि नहीं, हरगिज नहीं, यह गलत बात है, उनको कहो कि ऐलान ना करें, उनको कहो
तो ऐलान ना करें जब तक जो है मामला सुधर नहीं जाता, ऐसी जल्दी ना करें। उलमा को साथ ने शेख अफसीउल्लाह अब्बास हफीज़ुल्लाह ने नसीहत की। शेख वसीउल्लाह की बात को लेकर कहते हैं तीन लोगों ने कहा कि हम तुम्हारे साथ नहीं देंगे, लेकिन जब इन बदबख्तों ने ऐलान किया तो सबसे पहले उनके साथ ये तीन लोग थे जिन्होंने उनके खिलाफ वर्जी की, उनको मारकर उड़ा दिया। ये बिदअत, बिदअत। आप समझेंगे कि जो लोग हैं आपके सामने, आपको कहेंगे कि आपके पीछे नमाज नहीं होती, क्यों? इस वजह से कि आप जादू की हकीकत को तस्लीम करते हैं कि जादू की हकीकत है। यह नहीं कि जादू हराम है, हम तो कहते हैं जादू हराम है, बल्कि जादू कुफर कहते हैं, हम जादू कुफर कहते हैं, कुरान में कहा गया, हदीस में कहा गया। लेकिन जादू की हकीकत को मानने वालों को यह कहना कि ये लोग जादू की हकीकत को मानते हैं इस वजह से इनके पीछे नमाज नहीं होती, अल्लाहु अकबर। कौन? कल हमारे साथ, हमारे साथ हमारे इस्तेजो में रहकर तकरीर करने वाले, आज उनका यह हाल है मेरे भाइयों। लिहाजा सुन्नत पर इत्तेहाद और इत्तेफाक हो सकता है, बिदात पर इत्तेहाद और इत्तेफाक नहीं हो सकता है। और पांचवी चीज कि हम जमात को साथ पकड़ें। किसकी जमात? जो सलफ सालेहीन की जमात है। आज इख्तलाफात, एक नौजवान आज जो व्हाट्सएप में और फेसबुक में जो हर किस्म की बातें आ रही हैं, ऐसे शुभात, मैं तो कहता हूं अगर उमर रजी अल्लाह अन्हु होते तो ऐसे लोगों को सबीग इब्न असल को जैसे मारा था, छड़ी से मार मारकर खून जी बहाया था, वैसा करते इन लोगों को, बदबख्तों को, जो कुरान और हदीस के बारे में शुभात, उलमा पर शुभात। तो सहाबा का जो तरीका है मेरे भाइयों, उसको पकड़ने की जरूरत है, उसको इल्तिजाम के साथ, मजबूती के साथ उसको पकड़ने की जरूरत है, तब कहीं जाकर इत्तेहाद आ सकता है, इत्तेफाक आ सकता है। और छठी चीज कि हम इख्तलाफात को कुरान और हदीस की रोशनी में हल करने की कोशिश करें, कुरान और हदीस की रोशनी में उसका इलाज और उसका हल तलाश करें, तब जाकर ये इख्तलाफात खत्म होंगे। ये सारी चीजें जो मैंने बताई, नीयत अगर सही है, इखलास अगर है, सुन्नत की इत्तिबा का जज्बा है, सहाबा का तरीका है, फिर अगर कोशिश किए तो आप जरूर उसी नतीजे पर पहुंचेंगे जिस नतीजे पर यहां मैं पहुंचा हूं, कि इसके बगैर इत्तेहाद और इत्तिफाक नामुमकिन है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया, वमा अनज़लना अलैकल किताब इल्ला, हमने आप पर इसीलिए किताब को नाजिल फरमाया, लितुबय्यिन लहुम अल्लज़ी इख्तलफू फीह, ताकि आप इनके दरमियान जो इख्तलाफ हुआ है उसको वाजे करके बताएं। वह हुदा और रहमत लिक़ौमिन यूमिनूना, और इस किताब को हमने सरापा हिदायत और ईमान लाने वाले लोगों के लिए रहमत बनाकर हमने नाजिल किया है। कुरान करीम की आयत जो उतरी किन लोगों पर उतरी? हर चीज में इख्तिलाफ, हर चीज में इख्तिलाफ। क्या अल्लाह ताला ने इसके जरिए जोड़ा नहीं? आज वो नेमत हमारे सामने होते हुए हमारी कज इल्मी और कज फहमी और हमारे ख्वाहिशात नफ्स की वजह से हम मुख्तलिफ हैं मेरे भाइयों। तो जरूरत है आज इस बात की कि हम इस मसले को निहायत संजीदगी से सोचें और उम्मत के दरमियान इत्तेहाद के लिए कोशिश करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबके गुनाहों को माफ फरमाए, हमारे दिलों को जोड़ दे, इत्तिबाए किताब और सुन्नत का जज्बा हमारे अंदर पैदा फरमाए, इखलास और इल्लाहियत और हुस्न नीयत हमें अता फरमाए। अल्लाह ताला अपने फजल करम सब करम से हम सबको कबूल फरमाए। आमीन अर्रहमान रहीम। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अजीम व नफअना व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुन बर रहीम रब्बुन हलीम।